Good morning, students. Today I will teach you sound of vowel O. Look at the picture and read the word below it. O B. O की साउंड क्या है? O. B की ब. O. तो R-O-B. R की साउंड र. R-O-B. रोब. S-O-B. S की साउंड स. S-O-B. सोब. C-O-B. कोब. C की साउंड क. O-B. कोब. J-O-B. जॉब. J की साउंड ज. जॉब. J-O-B. जॉब. O-D. O की साउंड O और D की साउंड ड. ओड. R-O-D. रोड. R की साउंड र. C-O-D. C की साउंड क. कोट. P-O-D. P की साउंड प. पोट. N-O-D. नोड. N की साउंड न. N-O-D. नोट. आज हम ये दो साउंड ही करेंगे. आपको अच्छे से ये अपनी नोटबुक में भी लिखने हैं. गुड बेटा, आपको ये अपनी नोटबुक में भी ऐसे लिखने हैं. O-B साउंड. B-O-B बोर्ड. C-O-B को. H-O-B हो. J-O-B जो. M-O-B मोब. R-O-B रोब. S-O-B सोप. O-D. C-O-D कोड. N-O-D नोड. P-O-D पोड. R-O-D रोड. S-O-D सोप. Thanks. Have a nice day.